पैकेज में आई थी। मुझे यहाँ का हर चीज बहुत अच्छा लगा, बहुत से भी बहुत अच्छा। यहाँ डॉक्टर मैडम अस्मिता मैम के अंडर में थी मैं, उन्होंने बहुत अच्छा ट्रीटमेंट दिया, बहुत अच्छे से हर चीज को टेकल किया गया। यहाँ का ट्रीटमेंट बहुत अच्छा है, बहुत हाइजीनिक है। यहाँ का फूड भी बहुत अच्छा है। यहाँ भूखे रख के वजन कम नहीं किया जाता। यहाँ एक नेचुरल ढंग से सब चीज होता है। नेचुरोपैथी का मतलब सिर्फ वजन कम करना समझ के मत आइए, ये हमारे शरीर के लिए बहुत आवश्यक है। इसीलिए मैं सबसे हाथ जोड़ के विनती करती हूँ कि सब एक बार आके यहाँ जरूर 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 से ट्रीटमेंट लीजिए। थैंक यू।